أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم بزرگو دوستو پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو یہ عظیم مجلس سجانے اور یہاں بیٹھ کر کے کتاب و سنت کی تعلیمات سے استفادہ کرنے کا موقع عطا کیا ہے ورنہ لوگ تو بہت ہیں اپنے کاموں میں مصروف ہوں گے اپنی ضروریات میں مشغول ہوں گے لیکن یہاں آنے کی انہیں توفیق نہیں ہوئی ہے اگر ہمیں توفیق ہوئی ہے تو یہ اللہ کا کرم ہے اس کا احسان ہے اس لیے میرے جو بھائی ادھر ادھر کھڑے ہیں گفتگو میں مصروف ہیں بات چیت کر رہے ہیں ٹہل رہے ہیں پھر رہے ہیں ان سے میں بڑے ہی ادب کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور ادھر پنڈال کے اندر بیٹھیں اور اللہ اس کے رسول کی جو باتیں ہو رہی ہیں کتاب و سنت کی تعلیمات کے نور جو بکھر رہے ہیں ان سے استفادہ کریں میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں اور پردہ نشین ماں اور بہنوں اس عظیم مجلس میں گفتگو کے لیے جو مجھے موضوع دیا گیا ہے وہ رشتہ داروں کے حقوق ہیں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا پھر حضرت حوا کی تخلیق فرمائی اور ان دونوں کو میاں بیوی کی حیثیت عطا کیا اور ان کے ذریعہ ساری کائنات کے انسانوں کو اللہ تبارک و تعالی نے روئے زمین پر پھیلایا رشتہ داری قائم کی ان کے درمیان ناطہ قائم کیا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس رشتے کو اس ناطے کو نبھانے کی تلقین فرمائی قرآن مجید کی متعدد آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں بیسیوں ایسے نصوص موجود ہیں جن میں اللہ اور اس کے رسول نے رشتہ داری کو نبھانے کی تعلیم دی ہے تلقین فرمائی ہے تاکید کیا ہے حکم دیا ہے اور رشتہ داری کو توڑنے رشتہ داروں سے دوری اختیار کرنے رشتہ داروں سے بات چیت بند کرنے
की हुर्मत और ममानियत को बयान किया है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे दरमियान जो रिश्ते कायम किए हैं वो दो तरह के हैं। एक रिश्ता नसबी है जिसे हम खून का रिश्ता कहते हैं, ख़ानदानी रिश्ता कहते हैं। दूसरा रिश्ता शहरी है जिसे हम ससुराली रिश्ता कहते हैं। चाहे ख़ानदानी रिश्ता हो या ससुराली रिश्ता हो, दोनों रिश्तों को निभाने का हुक्म अल्लाह और उसके रसूल ने दिया है। और बाज़ाब्ता आप कुरान मजीद की आयतों को देखें, नबी करीम की तालीमात को देखें, रिश्तेदारों के हमारे ऊपर हुकूक मुतय्यन कर दिए गए हैं। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, फआतिज़ल कुर्बा हक्कहु वल मिस्कीन वबनस सबील, के लोगों अपने रिश्तेदारों के हक को अदा करो, मिस्कीनों और मुसाफिरों के हक को अदा करो। और आगे अल्लाह कहता है कि युरीदून ये ज़ालिका खैर खैर युरीदून वजहल्लाह व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, के जो लोग रिश्तेदारों के हुकूक अदा करते हैं, जो लोग मिस्कीनों के हुकूक अदा करते हैं, जो लोग मुसाफिरों के हुकूक अदा करते हैं, ज़ालिका खैर लिल्लज़ीन युरीदून वजहल्लाह, ये उन लोगों के लिए जो अल्लाह की रजा के तलबगार हैं, ये उन लोगों के लिए जो अल्लाह की खुशनुदी चाहते हैं, ये उन लोगों के लिए जो अल्लाह की मगफिरत चाहते हैं, उन लोगों के लिए जो अल्लाह की जन्नत चाहते हैं, उन लोगों के लिए जो अपने रब की मर्जी के हुसूल के लिए कोशा हैं, उन लोगों के लिए जो अपने रब की नेमतों से बहरावर होना चाहते हैं, उन लोगों के लिए जो अपने रब की जन्नत की नेमतों से मुस्तफीद होना चाहते हैं, खैर उनके लिए खैर का काम है, बेहतरी का काम है, अच्छाई का काम है, भलाई का काम है। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, अल्लाह कहता है कि यही लोग कामयाब हैं, यही लोग कामरान हैं। कौन? जो अपने रिश्तेदारों के हुकूक अदा करते हैं। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला ने हमारे ऊपर हमारे रिश्तेदारों का हक आयद कर दिया है। और अल्लाह तबारक व ताला ने यह बता दिया है कि अगर तुम अपने रब की मर्जी को चाहते हो, रब की खुशनुदी के हुसूल को चाहते हो, अगर तुम कामयाबी व कामरानी से हमकिनार होना चाहते हो, तो तुम्हें अपने रिश्तेदारों के हक अदा करने चाहिए। हमारे रिश्तेदार मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। एक रिश्ता हमारा अपने माँ बाप के साथ होता है, एक रिश्ता मियाँ बीवी का आपस में होता है। इन रिश्तों के कुछ अहम और ख़ास हुकूक हैं। उनके अलावा भी जो हमारे आम रिश्तेदार होते हैं, कोई भाई होता है, कोई बहन होती है, कोई चचा होता है, कोई चाची होती है, कोई मामू होता है, कोई खाला होती है, कोई फूफा होता है, कोई फूफी होती है, ऐसे कई सारे रिश्तेदार अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे बनाए हैं और हमारे दरमियान रिश्तेदारियाँ कायम की हैं। जो रिश्तेदार हमसे जितना करीबी ताल्लुक़ रखता है, जो रिश्तेदार हमसे जितना करीबी नाता रखता है, उसका हक उतना ही ज्यादा हमारे ऊपर आयद होता है। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद के अंदर रिश्तेदारी को निभाना, रिश्तेदारों के साथ उसने सुलूक करना, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करना, रिश्तेदारों के काम आना, रिश्तेदारों की मुआवनत करना, रिश्तेदारों की मदद करना, रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव इख्तियार करना, बेहतरीन सुलूक इख्तियार करना, अहले ईमान का शेवा करार दिया है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह कहता है कि अल्लज़ीन यसिलूना मा अमरल्लाहु बिही, के जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, जो अल्लाह से डरने वाले हैं, अल्लाह के खौफ और खशियत में बसने वाले हैं, वो बंदे अल्लाह तबारक व ताला के कायम करदा रिश्तों को जोड़ते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने जो रिश्ता जोड़ने का हुक्म उन्हें दिया है, अल्लाह तबारक व ताला ने रिश्ता कायम रखने का जो हुक्म दिया है, उस हुक्म पर पूरा उतरते हैं और अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी के मुताबिक अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सुलूक करते हैं। वल्लज़ीन यसलून मा अमरल्लाहु बिही वयख्शौन रब्बहुम वयखाफून सुअल हिसाब, कि अल्लाह ने रिश्ता जोड़ने का जो हुक्म दिया है, उस रिश्ते को जोड़ते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ और खशियत
कैफियत अपने दिलों में बसाते हैं और सुए हिसाब से डरते हैं, खौफ ज़दा रहते हैं। यह अहले ईमान का शेवा है। उसके मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने अहले निफाक का तस्किरा किया है, मुनाफिकीन का तस्किरा किया है और कहा कि वल्लज़ीन यनकुज़ून अहदल्लाहि मिन बाद मीसाकी व यक्तऊन मा अमर अल्लाह बिही अय्युसला व युफसिदून फिल अर्द उलाइका लहुमुल लअना व लहुम सुउद्दार। अल्लाह कहता है कि मुनाफिकीन का रवैया और तर्ज़ अमल तो ये होता है, फासिकों का तर्ज़ अमल और रवैया ये होता है कि वल्लज़ीन यनकुज़ून अहदल्लाहि मिन बाद मीसाकी, कि अल्लाह तबारक व तआला से किए हुए अहद को वो तोड़ देते हैं और वयक्तऊन मा अमर अल्लाह बिही अय्युसला, अल्लाह ने रिश्तेदारियों को जोड़ने का जो हुक्म दिया है उस रिश्तों को वो तोड़ते हैं, वयुफसिदून फिल अर्ज़ और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं, उलाइका लहुमुल लअना, अल्लाह कहता है कि ये लानती लोग हैं, इनके ऊपर अल्लाह की लानत है और इनका बहुत बुरा ठिकाना है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, गौर करो, हम अहले ईमान का शेवा इख्तियार करके अपने आप को मोमिनीन के जुमरे में रखना चाहते हैं, अहले जन्नत के जुमरे में रखना चाहते हैं, अल्लाह के महबूब बंदों के जुमरे में रखना चाहते हैं, या रिश्ते को तोड़ करके, रिश्ते को ना निभा करके, रिश्तेदारों से एराज करके, रिश्तेदारों से दूरी इख्तियार करके, रिश्तेदारों से लड़ाई झगड़े करके, नफरतों अदावत पाल करके हम अपने अंदर फिस्को फजूर और निफाक की कैफियत पैदा करना चाहते हैं। मेरे भाइयों, रिश्तेदारी को जोड़ना ये जन्नत में जाने का सबब है, ये जन्नत में अल्लाह की नियामतों को पाने का सबब है, ये जन्नत में अल्लाह की रजा और खुशनुदी के हुसूल का जरिया और सबब है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि या अय्युहन्नास अब्शुस्सलाम वातिमुत्ताम वसिलुल अरहाम वसल्लू बिल्लैली वन्नासु नियाम तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम। कह लोगो अब्शुस्सलाम, सलाम को फैलाओ, एक दूसरे को ज्यादा से ज्यादा सलाम करो ताकि मुआशरे में सलाम की इशाअत हो। सलाम क्या है? सलामती की दुआ है। आप एक आदमी को सलाम करते हो, अस्सलामु अलैकुम, कहते हो तुम्हारे ऊपर सलामती हो, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें अमन से रखे, अल्लाह तुम्हें सलामती से रखे, वो जवाब देता है वालेकुमुस्सलाम, तुम्हारे ऊपर भी सलामती हो, तुम्हें भी अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें भी अमन से रखे। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि सलामती की ये तालीम, सलामती का ये माहौल अपने मुआशरे के अंदर बनाओ, अब्शुस्सलाम वातिमुत्ताम, एक दूसरे को खाना भी खिलाओ। जब एक दस्तरखान पर लोग बैठते हैं तो एक प्यार जागता है, मोहब्बत के जज्बात पैदा होते हैं, उल्फत के जज्बात पैदा होते हैं। इसलिए प्यारे नबी कहते हैं कि वातिमुत्ताम, के लोगों एक दूसरे को खाना भी खिलाओ, और वसीलुल अरहाम, अल्लाह ने जो रिश्तेदारियां कायम की है, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे दरमियान जो रिश्ता कायम किया है, जो नाते जोड़े हैं, उन रिश्तों को निभाओ, अपने रिश्तेदारों के हुकूक अदा करो, अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करो। और फरमाया वसल्लू बिल्लैली वन्नासु नियाम, कि जब लोग रातों में सो रहे हों, नर्म गर्म बिस्तर के मजे ले रहे हों, खर्राटे ले रहे हों, ख्वाब खरगोश में मुबतला हों, उठो, अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ, अल्लाह के सामने गिरिया जारी करो, अल्लाह के सामने क़याम करो, अल्लाह के सामने रुकू करो, अल्लाह के सामने सजदा करो, तदखुलुल जन्नत बिस्सलाम, और सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ। सुभानअल्लाह, रिश्तेदारी को जोड़ना अल्लाह और उसके रसूल की निगाह में कितना बड़ा और अहम काम है। कि आदमी अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करता है, अल्लाह का नबी उसे जन्नत में सलामती के साथ दाखिल होने का वादा करता है। मेरे भाइयों, इसलिए हमारे जो भी रिश्ते हैं, जो भी नाते हैं, उन रिश्तों से बना करके रखो, उन रिश्तों को जोड़ करके रखो। एक तरफ जहां रिश्ते जोड़ने की फजीलत बयान की गई, वहीं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ता तोड़ने वालों के लिए सख्त वईद बयान फरमाई है। रिश्ते के से इन्हराफ करने वालों के लिए सख्त वईद आपने बयान फरमाई, और यहाँ तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया कि ला यदखुलुल जन्नत कातिउन,
कि जो रिश्ता तोड़ता है, रिश्ता निभाता नहीं, रिश्तेदारों के साथ उसने सुलूक नहीं करता, बुरा बर्ताव करता है, रिश्तेदारों की मदद नहीं करता, रिश्तेदारों के काम नहीं आता, जरूरत के वक्त रिश्तेदारों के साथ खड़ा नहीं होता, ला यदखुलुल जन्नत कातिउन, रिश्तेदारी तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा, रिश्तेदारी तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। मतलब हदीस का यह है कि रिश्तेदारी तोड़ना अल्लाह की निगाह में, अल्लाह के रसूल की निगाह में इतना बड़ा जुर्म है, इतना बड़ा जुर्म है, इतनी बड़ी खता है, इतना बड़ा गुनाह है कि रिश्तेदारी तोड़ने वाला जहन्नम का मुस्तहिक बन जाता है। यह अल्लाह का करम हो सकता है, उसकी नवाजिश हो सकती है कि अल्लाह तबारक व ताला उसे माफ कर दे, लेकिन वो अपने रवैये से, अपने तर्ज अमल से जहन्नम का मुस्तहिक बन जाता है। इसलिए मेरे भाइयों, अपने रिश्तों को निभाओ, यही नहीं बल्कि दुनिया के अंदर भी अजाब का बड़ा सबब रिश्तेदारी को तोड़ना है। आज हम रिश्ते तोड़ना बहुत मामूली समझते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मा मिन ज़म्बिन अजदरु अन युअज्जिलल्लाहु लिसाहिबिही अल-उक़ूबत फिद्दुनिया मा मा युद्दखरु लहू फिल-आखिरा मिनल बग़्यि वक़तियतिर रहीम, के गुनाहों में कोई ऐसा गुनाह नहीं है, गुनाहों में, जराएं में, अल्लाह की नाफरमानी में कोई ऐसी नाफरमानी नहीं है जिसका अजाब अल्लाह तबारक व ताला आखिरत के साथ साथ दुनिया में भी दे। उनमें सबसे ज्यादा लायक और सबसे ज्यादा अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक बनाने वाले अमल मिनल बगी व कतियतिर रहीम, दो जुर्म हैं, दो गुनाह हैं, दो खताएं हैं, अल्लाह की नाफरमानी और मासियत के दो काम हैं। कामिनल बगये, एक तो जुल्म ज्यादती है और दूसरा कतियतिर रहीमी, और दूसरा रिश्ते को तोड़ना है, रिश्ते को जोड़ने से इन्हिराफ करना है। मतलब ये हुआ कि रिश्तेदारी को तोड़ना अल्लाह की निगाह में इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह तबारक व ताला आखिरत में उसकी सजा तो देगा ही, दुनिया के अंदर भी अल्लाह तबारक व ताला सजाओं से दोचार कर सकता है, अजाब से दोचार कर सकता है और अपने अजाब में गिरफ्तार कर सकता है। गौर कीजिए, सोचिए, अपने आप का मुहासबा कीजिए। हमारे रिश्तेदार हैं, हर किसी के रिश्तेदार होते हैं, हम रिश्तों को किस हद तक निभाते हैं, हम रिश्तों की कहां तक पासदारी करते हैं, रिश्तों का कहां तक ख्याल रखते हैं। मेरे भाइयों, ये सिर्फ चॉइस की बात नहीं है बल्कि इजबारी हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के रसूल का हुक्म है। अल्लाह चाहता है कि अल्लाह ने जब हमारे दरमियान रिश्ते कायम कर दिए हैं तो हम उन रिश्तों को निभाएं। मेरे भाइयों, जब बंदा रिश्ता तोड़ता है तो उसका रिश्ता अल्लाह से भी टूट जाता है, जब बंदा रिश्ता जोड़ता है उसका रिश्ता अल्लाह से भी जुड़ जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन्नल्लाह खलकल खलका हत्ता इदा फरग मिन खलकिही कामतिर रहीमु फकालत, जब अल्लाह तबारक व ताला ने रहीम को मखलूकात को पैदा किया और अल्लाह तबारक व ताला मखलूकात की तखलीक से फारिग हुआ, कामतिर रहीमु, तो रहीम खड़ी हुई, रिश्तेदारी खड़ी हुई, फकालत, और अल्लाह तबारक व ताला से कहा कि हादा मकामुल आईजी बिका मिनल कतिया, के अल्लाह ये वो मकाम है जब कोई पनाह तलब करने वाला रिश्तेदारी को तोड़ने से तेरी पनाह तलब करता है। अल्लाह कहता है अमा तरज़ीना अन असिला मन वसलक व अक्ता मन कताक, के क्या तुम इस बात से राजी नहीं हो कि मैं उसको अपने से जोड़ लूं जो तुम्हें जोड़े, और मैं उसको अपने से दूर कर दूं, उससे कते ताल्लुक कर लूं जो तुम्हें तोड़े। रिश्तेदारी कहती है, रहीम कहती है कि बला या रब्बी, क्या क्यों नहीं मेरे रब, मैं तो यही चाहती हूँ, मेरी यही तो ख्वाहिश है। अल्लाह कहता है हुआ लक, ऐसा ही होगा। मतलब ये है कि जो आदमी रिश्ता तोड़ेगा वो अल्लाह से टूट जाएगा, जो रिश्ता जोड़ेगा अल्लाह से जुड़ जाएगा। मेरे भाइयों, इबरत का मकाम है, सोचने की बात है, कितने सारे नमाजी होते हैं, हाजी होते हैं, रोजेदार होते हैं,
उम्रे पे उम्रा करते चले जाते हैं, फलाने की फलाने की फलाने की नेकियों के अंबार नजर आते हैं, बज़ाहिर वो तकवा शियार और परहेजगार नजर आते हैं, लेकिन अपने रिश्तेदारों का ख्याल नहीं रखते, रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सलूक नहीं करते, रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते, रिश्तेदारों की का ताउन नहीं करते, रिश्तेदारों की मदद नहीं करते, रिश्तेदारों के साथ रवैया उनका बेहतर नहीं होता। ऐसे लोगों को सोचना चाहिए, ऐसे लोगों को गौर करना चाहिए, ऐसे लोगों को अकेले में बैठ करके, तन्हाई में बैठ करके, खलवत में बैठ करके तदब्बुर करना चाहिए, कहीं उनके इस रवैये की वजह से अल्लाह उनको अपने से दूर ना कर दे, अल्लाह तबारक व तआला उनको अपनी रहमतों से महजूर ना कर दे, अल्लाह तबारक व तआला उनको अपनी मगफिरत से महरूम ना कर दे। मेरे भाइयों, अगर अल्लाह से जुड़ना चाहते हो, अगर अल्लाह से अपना ताल्लुक मजबूत चाहते हो, अगर अल्लाह के साथ अपने कनेक्शन को मुस्तहकम बनाना चाहते हो, तो रिश्तेदारियों को जोड़ो, रिश्तेदारों का ख्याल रखो, वरना इस जुर्म की वजह से, इस खता की वजह से, इस गुनाह की वजह से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अपने से दूर कर देगा। तुम्हारा ताल्लुक, तुम्हारा राबता, तुम्हारा कांटेक्ट अल्लाह तबारक व तआला से खत्म हो जाएगा। सवाल यह है कि रिश्तेदारों के साथ हम हुस्ने सुलूक करना चाहते हैं, सिला रहमी करना चाहते हैं, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करना चाहते हैं, रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी कैसे करें, रिश्तेदारों के हुकूक क्या हैं जिन्हें हम अदा करें, यह जानना जरूरी है। हमने ये जान लिया रिश्तेदारी निभाना जरूरी है, हमने ये जान लिया रिश्तेदारी तोड़ना हराम है, ये जानना भी जरूरी है कि रिश्तेदारी को निभाना कैसे है, रिश्तेदारों के हुकूक अदा कैसे करने हैं। इस सिलसिले में मेरे भाइयों, सबसे पहली बात, सबसे पहली और बुनियादी चीज जो हमें जाननी है वो ये है कि हमें अपने रिश्तों की मारिफत हासिल करनी चाहिए। हमें ये जानना होगा कि हमारे रिश्तेदार कौन कौन से हैं, उनके साथ हमारा रिश्ता क्या है, कौन हमारा रिश्ते में चचा लगता है, कौन रिश्ते में हमारी चाची है, कौन रिश्ते में हमारी खाला है, कौन रिश्ते में हमारा मामू है, कौन रिश्ते में हमारा भाई है, कौन रिश्ते में हमारी बहन है, कौन रिश्ते में हमारी फूफी है, कौन रिश्ते में हमारा फूफा है, कौन रिश्ते में हमारी खाला है, कौन रिश्ते में हमारे खलई हैं। रिश्तों की मारिफत रिश्तेदारी निभाने से पहले जरूरी है, इसलिए कि अगर आपको रिश्ते मालूम नहीं है, आपके बच्चों को रिश्तेदारों के बारे में इल्म नहीं है, अगर आपका बच्चा रिश्तेदारों को पहचानता नहीं है, कौन खाला, कौन मामू, कौन फूफा, कौन फूफी, कौन चचा, कौन चची, कुछ इल्म नहीं है, तो रिश्ता निभाएगा कैसे। आज हमारा अलमिया ये है, मगरबी तहजीब के इतने दिलदादा हो चुके हैं, या हमारे ऊपर ये तहजीब इस कदर मुसल्लत हो चुकी है कि हम अपने बच्चों को रिश्ते के हवाले से दो अल्फाज सिखा देते हैं, भाई ये अंकल है और ये आंटी है। हमारे बच्चे यही जानते हैं कि ये अंकल है, ये आंटी है। अंकल अपना चचा ताया हो तो भी अंकल है, अपना खालू मामू हो तो भी अंकल है, फूफा हो तो भी अंकल है, भाई जो है बाप का दोस्त हो तो भी अंकल है, गांव का आदमी हो तो भी अंकल है, दूर का, बहुत दूर का रिश्तेदार हो वो भी अंकल है। उन अंकल में क्या डिफरेंस है, उन अंकल में क्या फर्क है, हमारे बच्चों को इल्म नहीं है। दूसरा लफ्ज हम सिखा देते हैं कि ये आंटी है, चची है तो भी आंटी है, ताई है तो आंटी ही है, खाला है तो आंटी ही है, फूफी है तो आंटी ही है, पड़ोसन है तो आंटी ही है, रिश्तेदार दूर की रिश्तेदार है तो आंटी ही है, मिलने जुलने वाली है तो आंटी ही है, माँ की सहेली है तो आंटी ही है, सब आंटी है। दो लफ्ज हमने सिखाया है, बच्चों को उसके अलावा कुछ नहीं मालूम होता। जिन बच्चों की तरबियत ऐसी होगी वो अपने रिश्तेदारों के हुकूक कैसे अदा करेंगे, वो खाला को कैसे पहचानेगा, वो चची को कैसे पहचानेगा, वो खाला जिसके बारे में इमाम कायनात ने कहा कि अल खालित खालतु बिमंजिलतिल उम्मी, कि खाला माँ के मकाम में होती है, खाला माँ के मर्तबे में होती है। उसने सीखा सिर्फ आंटी है, खाला का ये मकाम वो कैसे जानेगा, खाला का वो मकाम कैसे पहचानेगा। जब तक उसे सिखाओगे नहीं, बताओगे नहीं, रिश्ते को जानेगा नहीं, रिश्ते को निभाएगा नहीं।
इसीलिए प्यारे नबी कहते हैं कि तअल्लमू मिन अनसाबिकुम मा तसिलू अरहामकुम, कि लोगों अपने बच्चों को रिश्तेदारियां सिखलाओ, लोगों अपने बच्चे को अनसाब का इल्म अता करो, बच्चे बच्चों को बताओ कि तुम्हारे दादा हैं, ये तुम्हारे दादी हैं, ये तुम्हारे नाना हैं, ये तुम्हारी नानी है, ये तुम्हारे फूफा हैं, ये तुम्हारी फूफी है, ये तुम्हारे चचा हैं, ये तुम्हारी चची है, ये तुम्हारे खाला हैं, ये खलई हैं, ये तुम्हारे मामू हैं, ये तुम्हारे ममानी हैं, ये फला हैं, ये फला हैं, ये फला है। रिश्तेदारों की शनाख्त और उनका तारुफ अपने बच्चों से कराओ। आम तौर से 10 साल तक के बच्चों से पूछो, उनको जो है खाला खलई मालूम नहीं होते। नहीं, खाला खलई जरूर मालूम होते हैं। इस मामले में औरतें जरा तेज निकलती हैं, वो सिखा देती हैं, अपने वाले रिश्ते को सिखा देती हैं। बच्चे को मालूम होता है आंटी ही के नाम से सही, लेकिन ये हमारे करीबी रिश्तेदार हैं। ये खाली है तो रिश्तेदार करीबी है, ये खालू है तो करीबी रिश्तेदार है, ये खाला है तो करीबी रिश्तेदार है, ये मामू है तो करीबी रिश्तेदार है। लेकिन इधर बाप वाले इस मामले में जरा पीछे रह जाते हैं, बच्चों को मालूम नहीं होता। बास बच्चों को मैंने मालूम किया, दादा तक का नाम मालूम नहीं होता, दादी का नाम मालूम नहीं होता, ताया का नाम मालूम नहीं होता, चचा का नाम मालूम नहीं होता, रिश्तों को पहचानना तो दूर, जानते भी नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, पहली चीज ये जरूरी है कि अपने बच्चों को रिश्ता सिखलाओ, रिश्तों का तारुफ कराओ और बताओ कि ये तुम्हारे फला हैं, फला हैं, और उस रिश्ते की क्या अहमियत है। जाहिर है कोई चचा है, कोई फूफी है तो उसका करीबी खून का रिश्ता है, उसके रगों में वही खून दौड़ रहा है जो उनके रगों में दौड़ रहा है। कोई खाला है और कोई मामू है तो उसके रगों में वही खून दौड़ रहा है जो उसके माँ के रगों में दौड़ रहा है। इसलिए इन रिश्तों की कुर्बत, इन रिश्तों की अहमियत उन्हें बताओ, शनाख्त कराओ और पहचानवाओ। अब अगला मरहला आता है। मोहतरम हज़रत व मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन, मैं अर्ज़ कर रहा था कि रिश्तों को निभाने के लिए रिश्तों की पहचान ज़रूरी है, शनाख्त ज़रूरी है। जब तक हम रिश्तों को पहचानेंगे नहीं, रिश्तेदारों के हुकूक़ अदा नहीं कर सकते, रिश्ते निभा नहीं सकते। जब हम रिश्तेदारों को पहचान लेते हैं, उनकी शनाख्त और तआरुफ़ हासिल हो जाता है, तो ज़रूरी है कि हम अपने रिश्तेदारों के साथ हम कलामी जारी रखें, बातचीत जारी रखें, गुफ्तगू जारी रखें, वक्तन फवक्तन एक दूसरे की खैर खैरियत दरियाफ्त करते रहें। पुराने ज़माने में जदीद वसाइल नहीं थे, कई परेशानियां थीं, लोगों को अपने रिश्तेदारों से बात करना होता था तो उनके घरों को जाना पड़ता था। लेकिन जदीद टेक्नोलॉजी ने ये मरहला भी आसान कर दिया है, आज हम फ़ोन के ज़रिए से, मोबाइल के ज़रिए से एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त कर सकते हैं, एक दूसरे के हाल अहवाल से जो है वाकिफ़ हो सकते हैं। जहाँ तक हो सके अपने रिश्तेदारों से बातचीत जारी रखें, इसलिए कि रिश्तेदारी को जोड़ने का ये पहला और बुनियादी मरहला है। अगर इसी मरहले में कोई खटास पैदा हो जाती है, अगर यही मरहला खटाई का शिकार हो जाता है, तो आगे तमाम तदबीरें फेल हो जाती हैं। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुसलमान का तर्ज अमल ये बताया है कि जब भी किसी मुसलमान के दरमियान लड़ाई हो जाए, झगड़ा हो जाए, नाचाकी हो जाए, तो बातचीत बंद न करे। अगर बातचीत बंद कर भी ले तो 3 दिन से ज्यादा बातचीत बंद न रहे, 3 दिन से ज्यादा गुफ्तगू और हम कलामी बंद ना रहे, बल्कि अपने झगड़े को, अपने लड़ाई को निपटा ले, जो परेशानी आई है उसको ख़त्म करे और आपस में बातचीत कर ले, आपस में गुफ्तगू कर ले। रिश्तेदारों के हुकूक में से एक अहम हक ये भी है कि अगर रिश्तेदार को माल की ज़रूरत है, अगर वो माली मदद चाहता है, अगर माली ताउन चाहता है, तो आदमी अपनी हैसियत के मुताबिक, अपनी उसात के मुताबिक उसकी माली मदद करे। अगर गरीब है, मिस्कीन है, तो उसको सदका के तौर पर जो है उसके ऊपर खर्च करे। मेरे भाइयों, याद रखना, एक आदमी सदका करता है, किसी आम गरीब को देता है, किसी आम मिस्कीन को देता है, किसी फकीर को देता है, उसे इकहरा अजर मिलता है। लेकिन अगर वही आदमी उसी सदके को अपने रिश्तेदार को देता है और उस सदके के जरिया रिश्तेदार की मदद करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसका दोगुना अजर उसे अता करता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अस सदकतु अलल
المسكيني صدقة وعلى الرحمي وعلى الرحمي سنتاني صدقة وصلة. پیارے نبی کہتے ہیں کہ اگر عام مسکین کو آدمی صدقہ دیتا ہے تو اسے صرف صدقہ کا ثواب ملتا ہے, لیکن اگر وہی صدقہ اپنے رشتہ دار پر کرتا ہے تو اسے ڈبل اجر ملتا ہے, صدقہ کا بھی ثواب ملتا ہے, صلہ رحمی کا بھی ثواب ملتا ہے. آج ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ ہیں اور خیر پسند بھی ہیں, مال بھی خرچ کرتے ہیں, مسجدوں میں خرچ کرتے ہیں, مدرسوں میں خرچ کرتے ہیں, دعوت کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں, عام غریبوں پر خرچ کرتے ہیں, حج میں خرچ کرتے ہیں, عمرے میں خرچ کرتے ہیں, لیکن اپنا رشتہ دار بیمار پڑا ہے, بستر پر پیر رگڑ رہا ہے, اس کے علاج کے لیے خرچ نہیں کرتا. اپنے گھر میں رشتہ دار کے گھر میں شادی کے لیے بیٹی پڑی ہے, اس پر خرچ نہیں کرتا ہے, اور دیگر ضرورتوں سے جو ہے جھوجھ رہا ہے رشتہ دار, اس پر خرچ نہیں کرتا ہے. میرے بھائیو, تم جو مال خرچ کرتے ہو, جو تم جو ہے اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, اللہ کی راہ میں دیتے ہو, اگر تمہارا رشتہ دار ضرورت مند ہے تو اس مال کا سب سے زیادہ مستحق وہی ہے. اس لیے پہلے اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرو. اگر رشتہ دار بیمار ہے اس کا علاج کرو. اگر رشتہ دار کے گھر میں بیٹیاں پڑی ہیں شادی کے لیے, ان کی شادی کراؤ. اگر رشتہ دار کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے, چولہا جلانے کا جو ہے انتظام کرو. اگر رشتہ دار کے پاس کپڑے مہیا نہیں ہیں, ان کے لیے کپڑوں کا انتظام کرو. اسی طرح سے آپس میں ہدیوں کا لین دین کرو, آپس میں خوشی اور غم میں شرکت کیا کرو, ایک دوسرے کو بلاؤ, ایک دوسرے کے گھر جایا کرو, اور اس طرح سے اپنے رشتوں کو مضبوط کر کے اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرو, اللہ کی جنت کے مستحق بنو, اللہ کے عذاب سے, اللہ کے عقاب سے اپنی حفاظت کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سنی ہوئی باتوں کو سمجھنے, سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات کا پابند بنائے. اللہ ہمیں رشتہ داریوں کو جوڑنے, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رشتے کو توڑنے سے, رشتہ داروں سے دور رہنے سے اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.